ये देखिए, अगर समुद्र में फिशिंग करते समय अचानक बड़ी मछलियों का झुंड डरकर पानी से बाहर छलांग लगाता दिखे तो समझ लो पीछे कोई बड़ा शिकारी करीब है और ये मौका बिल्कुल मिस नहीं करना चाहिए। मछुआरे ने तुरंत अपने अभी अभी पकड़े गए स्क्विड को हाथ के एक तेज झटके से बेहोश किया। जैसे ही उसका शरीर सफेद पड़ा, इसने इसका सिर अलग किया और उसे चारे की तरह फिशिंग हुक पर लगा दिया। हाथ पर लगी इंक सूख न जाए इसलिए इसने पास के एक पानी के गड्ढे में जल्दी से अपने हाथ धोए, फिर आराम से वही स्क्विड हेड को उस जगह फेंक दिया जहां मछलियां अभी उछली थी। कुछ ही सेकंड में फिशिंग लाइन के दूसरी तरफ से जबरदस्त खिंचाव आया। रॉड एक बड़े धनुष की तरह झुक गया। अब क्योंकि ये हेवी ड्यूटी कार्बन फाइबर वाला रॉड इस्तेमाल कर रहा था, इसीलिए टूटने के डर से घबराने की जरूरत नहीं पड़ी। एक हाथ से रॉड उठाते हुए और दूसरे से रील तेजी से घुमाते हुए ये लगातार लाइन खींचता रहा। आखिरकार पानी से एक ग्रेव हाइट शैडो बाहर निकली। दूर से देखकर थोड़ी निराशा हुई क्योंकि वो जैसा सोचा था वैसा शिकार नहीं था। लेकिन जब इसे चट्टान पर लाया गया तो पता चला कि करीब 1.5 किलो की सॉलिड समुद्री मछली है और मानो या न मानो एक छोटे स्क्विड के बदले इतनी बढ़िया मछली मिलना पूरा फायदे का सौदा है।